अस्सलामुअलैकुम गाइस, दिस इज़ मी कुनूत लखानी। कुछ लोगों के लिए मिसेस हसन, कुछ लोगों के लिए फ्रॉडी की बीवी, स्कैमर की बीवी, ग्रिजली की बीवी, ग्रम्पी की बीवी। मेरा ज़िपटैग से, ज़िपटैग के एम्प्लॉय से, ज़िपटैग के क्लाइंट से कोई लेना देना नहीं। कॉल करें, हम 5 मिनट में उठा लेंगे। अगर हसन का पता नहीं बताया, उठा लो भाई, ले जाओ मुझे। बुढ़ा 70 साल का आदमी, वो तुम्हें क्या देगा? उसके पास ना नौकरी है ना कुछ, हमारे साथ रहते भी नहीं थे वो। में से कोई भी मर्द अपनी बीवी को, अपनी बहन को, अपनी गर्लफ्रेंड को, अपनी माँ को बताता है वो बाहर क्या करता है, क्या काम करता है, कहाँ से पैसे लाता है, बताता है सब कुछ। मैं बताती हूँ, बहुत शौक है तुम लोग को बांटने का ना पूरे पाकिस्तान में। 0333241425 सबको बांटो, खुशी से बांटो, सबको बांटो। सब पे चलेगी कि इतना पैसा कहाँ से आया, इतना पैसा कहाँ से आया? पेट्रोल 180 का हो गया, उसके बाद वजूद तुम लोग अफोर्ड कर सकते थे क्या? 10 PS5 एक बंदा अफोर्ड कर सकता था? तुम लोगों से सवाल होगा, तुम लोग के भी खाते खुलेंगे कि कहाँ से पैसा आया। कुछ खुला है, ठीक है ना? जो करना है करो, करो सबको करो, सबको। थोड़ी बहुत इज्जत थी, तुम लोगों ने खत्म कर दी। रिश्तेदार थे, उन्होंने छोड़ दिया, घर वाले थे, वो चले गए। हम घर से दर बदर हो गए, पैसे थे, तुम लोगों को रिफंड कर दिए। अब तो कुछ बचा ही नहीं कोने को। तुम लोग को जो करना है करो। पकड़ो कुनूत को, पकड़ो। क्यों पकड़ो? कुनूत ने क्या किया? क्या करोगे? उठा के ले जाओगे? ले जाओ, मुझे बेच के भी पैसा मिलता है तो तुम लोग सब बांट लो। लगा रही हूँ, सबके नाम लगा रही हूँ, सबके अगेंस्ट में हैरेसमेंट और डिफेमेशन का केस डाल रही हूँ। सबके अगेंस्ट कोर्ट में केस लगेगा, हैरेसमेंट का, डिफेमेशन का। बैठो तुम लोग, तुम सबको मैं पकड़ पकड़ के एक एक के अगेंस्ट केस रखूंगी हैरेसमेंट का। जा रहा, दोबारा वीडियो सुनो और समझ लो।